हे दोस्तों, अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हैं और कमाल का साउंड इफेक्ट चाहते हैं बट आप नहीं जानते कि कहां से आपको ये साउंड इफेक्ट मिलेगा, तो चलिए जानते हैं आज वीडियो में। दोस्तों सिंपल, आपको गूगल क्रोम में आ जानी है, यहाँ टाइप करना है साउंड इफेक्ट। आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको जाना है पिक्साबे में। जैसे आप पिक्साबे में क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आपको यहाँ पर बिल्कुल फ्री में, रॉयल्टी फ्री साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। तो आप किसी भी साउंड इफेक्ट को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करके अपने YouTube वीडियो, शॉर्ट्स और रील्स के लिए यूज कर सकते हैं। तो अभी जाए डाउनलोड करें, अपने वीडियो में कमाल का साउंड इफेक्ट यूज कीजिए।